ശൗത്രികാളവർത്തി സിദ്ധാണം ഇണമോലോയി ശൗത്രികാളവർത്തി ആര്യാണം ഇണമോലോയി ശൗത്രികാളവർത്തി ഉച്ചായണം ഇണമോലോയി ശൗത്രികാളവർത്തി ശവശാനം ഓംകാര ബിന്ദു സംയുക്തം നിത്യം ധ്യായന്തി യോഗിന കാമദം മോക്ഷദം ചൈവ ഓംകാരായ നമോ നമ മംഗളം ഭഗവാൻ വീരോ മംഗളം ഭവതമോ ഗണി മംഗളം കുന്ദാരിയോ ജൈൻധർമ്മോസ്തു മംഗളം സർവമംഗളമാംഗല്യം സർവകല്യാണകാരകം പ്രധാനം സർവധർമാണം ജൈനം ജയതു ശാസനം നമഃ സമയസാരായ സ്വാനുഭൂത്യാ ചകാശതേ ചിത്സ്വഭാവായ ഭാവായ സർവഭാവാന്തരച്ഛിതേ ഏകോ മേ ശാശ്വതോ പാഗ്നാന്ദർശന ലക്ഷണം ശേഷാ മേ ബാഹിരാ ഭാവാ സവേ സംയോഗ ലക്ഷണ മാരോ സുശാശ്വത ഏക ദർശന ജ്ഞാന ലക്ഷണ ജീവ છે બાકી બધા સંયોગ લક્ષણ ભાવ મુજથી બાહ્ય છે હું એક શુદ્ધ સદા રૂપી જ્ઞાન દર્શનમય કરે કઈ અન્ય તે મારું જરી પ્રમાણ માત્ર નથી અરે ઓમ શ્રી નમઃ સિદ્ધાય નમઃ સિદ્ધાય નમઃ સિદ્ધાય સમયસાર પરમાગમની જીવ અધિકારની 38મી ગાથા ઉપર આપણી ચર્ચા ચાલી રહી છે. પ્રકરણ ખૂબ સુંદર 38મી ગાથાનું છે. 38મી ગાથા એવી છે કે એને જો આપણે વિસ્તારથી સમજવાનો પ્રયત્ન કરીએ તો એક મહિનો કન્ટિન્યુઅસ સ્વાધ્યાય ચાલે તો પણ પૂરી ન થાય એટલા બધા વિષયો આ 38મી ગાથામાં ભરેલા છે. પણ એમાંથી ટૂંકા સમયમાં જેટલી પ્રયોજનભૂત ચર્ચા થાય તેવો ભાવ રાખીને આપણે આ ચર્ચા કરીએ છીએ. મુખ્યપણે બધા બિંદુ આવી જ જતા હોય છે. એટલે 38મી ગાથામાં જે વિષય આચાર્ય ભગવાનને બતાવવો છે કે અનાદિનો અપ્રતિબુદ્ધ જીવ છે જે કદી પોતાના સ્વરૂપને પામ્યો નથી તેનું અપ્રતિબુદ્ધપણું અત્યંત અપ્રતિબુદ્ધપણું છે તે હજી કદી પણ ગયું નથી એવો જીવ લઈને અહીંયા આખી ચર્ચા આચાર્ય ભગવાને ઉપાડેલી છે. એવી કોઈ વર્ણનની સ્થિતિ શરૂઆતથી બતાવી રહ્યા છે આચાર્ય ભગવાન કે અનાદિનો અપ્રતિબુદ્ધ જીવ છે તે પ્રતિબુદ્ધ કેવી રીતે થઈ જાય. એટલે અહીંયા એવી વાત મૂકેલી છે કે દર્શન જ્ઞાન ચારિત્ર સ્વરૂપ પરિણત થયેલો જે જીવ છે તે પોતાના સ્વરૂપનું સંચેતન કેવી રીતે કરતો હોય છે. જે રીતે સ્વરૂપનું સંચેતન પરિણમનવાળો જીવ કરે છે એવી જ રીતે અજ્ઞાની જીવ પણ એવી પોતાના સ્વરૂપ સંબંધીની ભાવના પ્રગટ કરી શકે છે. ભલે હજી સમ્યક પ્રકારે વેદન ન આવ્યું હોય, અનુભૂતિની પર્યાય પણ હજી પ્રગટ ન થઈ હોય, આચાર્ય ભગવાન જ્યારે અપ્રતિબુદ્ધ માટે ગાથાઓ આખું સમયસાર લખે છે અને તેમાં જે પ્રતિબુદ્ધ થઈ ગયો છે તે કેવી રીતે પરિણમે છે તેની વાત પણ અજ્ઞાની સમક્ષ મૂકે છે. તેનો પણ હેતુ છે.
જે જ્ઞાની થઈ ગયો એના માટે છે, જ્ઞાની થઈ ગયો એના માટે છે. તો આપણે તો વાંચવાનું જ બંધ થઈ જાય. જ્ઞાની કેવી રીતે થયો, જ્ઞાની કેવી રીતે પરિણમે છે, જ્ઞાની પોતાની પ્રવૃત્તિ શું કરે છે. એક જ્ઞાની થાય છે અને એક જ્ઞાની હમણાં થવાનો છે, બે વાત આ ગાથામાં લાગુ પડે છે. એક હોય છે વૃત્તિ, એક હોય છે પ્રવૃત્તિ. વૃત્તિ એટલે ઓલી વૃત્તિ એટલે આચરણ નહીં, વૃત્તિ એટલે અભિપ્રાય. એક હોય છે વૃત્તિ, એક હોય છે પ્રવૃત્તિ અને એક હોય છે નિવૃત્તિ. એક એની વૃત્તિ ક્યાં કામ કરે છે, એનો અભિપ્રાય શું છે, એનું શ્રદ્ધાંત શું કહે છે. એક એની પ્રવૃત્તિ એટલે એની જ્ઞાન ક્રિયામાં શું ચાલી રહ્યું છે, એની જ્ઞાન ક્રિયા કેવી રીતે વર્તી રહી છે, એમાં પ્રવૃત્તિ શું ચાલી રહી છે. જ્ઞાન ક્રિયામાં જ્ઞાન ક્રિયા નિયમથી દરેક જીવ પાસે સ્વાભાવિકપણે વર્તતી હોય છે જ્ઞાન ક્રિયા. તો એની પ્રવૃત્તિમાં શું ચાલે છે વર્તમાનમાં, એની વૃત્તિમાં એનો અભિપ્રાય કેવો છે, પ્રવૃત્તિમાં જ્ઞાનની પ્રવૃત્તિ ક્રિયારૂપ કેવી રીતે ચાલી રહી છે અને શું કરી રહી છે. અને એક છે નિવૃત્તિ, નિવૃત્તિ ચારિત્રમાં જાય છે. વૃત્તિ પ્રવૃત્તિ ને નિવૃત્તિ, જ્ઞાનીને જેમ લાગુ પડે છે આ ત્રણેય વાત, એવી જ રીતે અજ્ઞાનીને લાગુ પડે છે, બિલકુલ ફેર નથી એમાં. પણ જ્ઞાનીને પરિણમન થઈ ગયું હોય છે એટલે એની પરિણમન અપેક્ષાથી ચર્ચા આવતી હોય છે. અજ્ઞાનીને હમણાં પરિણમન થવાનું છે, હમણાં જ થવાનું છે એમ રાખવું આપણે. ઘણી વાર મેં અહીંયા કીધું અને હું તો વર્ષોથી કહું છું કે જેના હાથમાં સમયસર આવે એણે સમજી લેવું કે મોક્ષના દરવાજા મારા માટે ખુલી ગયા છે. જરાય વિચાર ન કરવો કે હું મિથ્યા દ્રષ્ટિ છું, હું રાગી છું, હું મોહી છું, હું અજ્ઞાની છું, હું ભવી હઈશ કે નહીં, બિલકુલ વિચાર કરવો નહીં. આ વિચાર જો એનો ચાલ્યા કરશે તો એ જીવ કદી જ્ઞાની થઈ શકશે નહીં. આ પહેલામાં પહેલી શરત છે, ગુરુદેવે કીધેલી શરત કહું છું આપને. પહેલામાં પહેલી આ વાત છે, બિલકુલ વિચાર ન કરવો. જ્ઞાનમાં બધું હોય પણ એ જ્ઞાનના પડખે ચડે છે તો દ્રષ્ટિ ભૂલાઈ જાય છે. એટલે હોય બધું પણ વારંવાર એને યાદ કરવા જેવું નથી. હું મિથ્યા દ્રષ્ટિ છું, હું મિથ્યા દ્રષ્ટિ છું, હું અજ્ઞાની છું, હું રાગી છું, હું મોહી છું, હું દ્વેષી છું, એનો મતલબ એમ છે કે જ્ઞાનની કે જ્ઞાયકની કોઈ કિંમત જ નથી એને, એવું સ્વરૂપ નથી ભાઈ. આચાર્ય ભગવાનને ગુરુદેવે એવું આપણને નથી શીખડાવ્યું. એટલે પહેલામાં પહેલી આ શરત યાદ રાખવા જેવી છે. એટલે અહીંયા જે કહેવામાં આવે છે કે દર્શન, જ્ઞાન, ચારિત્ર, સ્વરૂપ, પરિણત, જીવ પોતાના સ્વરૂપનું સંચેતન કેવી રીતે કરે છે, અજ્ઞાનીએ પણ પોતાના સ્વરૂપની ભાવના એ પ્રકારે જ શરૂઆતથી કરવા જેવી છે. અને જ્યારે એ પ્રકારે ભાવના એ ચાલુ કરશે તો જ્ઞાયક તરફ એનું વલણ વળશે, એકાગ્રતા થશે, સ્વસંવેદનથી પ્રમાણ થઈ જશે, એવી ચર્ચા આમાં 38મી ગાથામાં લખેલી છે. ત્રણ ચાર લીટી વાંચું છું, પછી આપણે કાલના વિષયની પણ થોડી ચર્ચા કરવાની છે, એ આપણે કરી લઈ છીએ આજે. જો અહીંયા કહે છે કે અનાદિ મોહરૂપ અજ્ઞાનથી ઉન્મત્તપણાને લીધે અત્યંત અપ્રતિબુદ્ધ હતો અને વિરક્ત ગુરુથી નિરંતર સમજાવવામાં આવતા જે કોઈ પ્રકારે મહાભાગ્યથી સમજી સાવધાન થઈ જેમ કોઈ મુઠ્ઠીમાં રાખેલું સુવર્ણ ભૂલી ગયો હોય તે ફરી યાદ કરીને તે સુવર્ણને દેખે, પોતાના પરમેશ્વરને ભૂલી ગયો છે એ પોતાના પરમેશ્વરને યાદ કરવાનો છે. વાત તો બહુ થોડી છે, બહુ જાજી વાત છે નહીં કાંઈ. જ્યાંથી વિચાર કરવો જોઈએ ત્યાંથી જીવ વિચાર કરતો નથી,
અને તેણે જેટલું પોતાનું સામ્રાજ્ય બહારમાં ફેલાવી દીધું છે એને પેલા સંકેલવાનો પ્રયત્ન કરે છે, એટલે જ પોતાના પરમેશ્વરને સમયે સમયે ભૂલે છે. જેટલો બહાર વિસ્તાર કર્યો છે એને સંકેલવા માટે પણ મુઠ્ઠીમાં રાખેલું સોનું છે એ મુઠ્ઠી ખોલવાની છે ખાલી. ઓલો સંકેલો તો સહજ છે, એનો સંકેલો કોઈ કરી જ નથી શકતું, કારણ કે એ ફેલાવો જ્ઞાને કે ગ્રાહે કે કર્યો જ નથી, એ પરિણમન જ મારું નથી. એ વિભાવનું પરિણમન આત્માનું હોય, જે પરિણમન આત્મા જેવું હોય એને જ આત્માનું પરિણમન કહી શકાય. જે પરિણમન આત્માથી જુદું પડે એ આત્માનું પરિણમન ન હોય, એ તો પુદગલની સત્તા છે, મારી સત્તા નથી. મારી સત્તા રાગ દ્વેષ આત્મા કરે તો કોણ પર કરે, તો કોણ પર કરાવે? અરે ભાઈ, એક સમયની પર્યાયની સ્વતંત્ર ષટકારકરૂપ યોગ્યતામાં થાય તો થાય છે, વારંવાર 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 એને યાદ કરવાની જરૂર નથી. એને એકવાર ખબર પડી ગઈ કે આવું થાય છે, આવું થવા યોગ્ય છે બધું, એને કોઈ ફેરવી શકતું નથી. એટલે અહીંયા કહે છે કે જે મુઠ્ઠીમાં રાખેલા સોનું, એટલે કે પોતાનો પરમેશ્વર પોતાની પાસે હતો એને ભૂલી ગયો હતો, તો હવે એને યાદ કર્યો, બસ કે હું નાયક સ્વભાવી આત્મા છું, હું ચૈતન્ય સ્વરૂપી આત્મા છું, હું પરિપૂર્ણ પરમાત્મા છું, હું ધ્રુવ છું, હું ટંકોત્કીર્ણ છું, હું એકરૂપ છું, અનંત ચિન્માત્ર જ્યોતિ એવો વિજ્ઞાન ઘનત્વ સ્વભાવને લીધે હું એક છું. 73 મેગાવોટ કહે છે. એટલે એ પોતે પોતાને આવી રીતે યાદ કરે, ભૂલ્યો તો એ બસ, ભૂલ્યો તો ત્યારે શું થયું તું એને યાદ ન કરે, એ તો ભૂલ્યો તો ક્યારે થયું તું, તો જે ભૂલ્યો તો એને યાદ કરે, બસ એટલી જ વાત છે. મર્યાદિત વાત છે, બહુ થોડી વાત છે, જાજી વાત નથી, કાંઈ બન્યું નથી બહુ જાજુ. એને ઓલો વિભાવ પ્રકાશિત થયા કરે છે ને જ્ઞાનમાં, અને એ જ એકાંતે દેખાય છે. પણ એ જેમાં દેખાય છે એ જ્ઞાન છે એને ભૂલી ગયો છે. એ જેમાં દેખાય છે એ જ્ઞાન ન હોય તો ક્યાંથી દેખાય? તો વિભાવની વિભાવની ખબર ક્યાં પડે? તો કે જ્ઞાનમાં પડે. તો કે એ જ્ઞાનને જ ભૂલી ગયો છે. સોમણ તેલે અંધારું છે, જ્ઞાનની સત્તાને ઉર્ધ્વ નથી કરી એને, એટલે પોતાના પરમેશ્વરને ભૂલી ગયો છે, મુઠ્ઠીમાં હોવા છતાં ભૂલી ગયો છે. એમ સુવર્ણને દેખે તે ન્યાયે પોતાના પરમેશ્વર આત્માને ભૂલી ગયો હતો તેને જાણીને. હવે આ જાણીને એમાંથી આપણી ચર્ચા ચાલુ થઈ હતી જ્ઞાનની. જાણવું એટલે જ્ઞાન, ત્યાંથી આપણી ચર્ચાની શરૂઆત. આપણે ઘણા પ્રકારે કાલે વિચાર કરેલો હતો, ઘણા લોકોને ઘણા પ્રશ્ન પણ થતા હતા, ઘણા બહાર પણ મને મળેલા. જો ભાઈ, એવી વાત છે, હિન્દીમાં લેવાનું કોઈ 2-4 જણા કહેતા હતા, હું હિન્દીમાં લઈ લઉં છું, કાંઈ વાંધો નથી, ગુજરાતીમાં તો કાલ લેવાઈ ગયું છે. બાત એસી હૈ કે જ્ઞાન હે ને, વો જ્ઞાન મે પ્રમાણ સ્વરૂપ ભી જ્ઞાન હૈ ઓર નય સ્વરૂપ ભી જ્ઞાન હૈ. એક સંબંધભદ્ર આચાર્ય હો ગયે, સંબંધભદ્ર આચાર્ય, વો સંબંધભદ્ર આચાર્ય ને એક સ્વયંભુ સ્તોત્ર લિખા હૈ, સ્વયંભુ સ્તોત્ર, ઉસકા 103 નંબર કા શ્લોક હૈ, 103 નંબર લિખ લેના ઓર દેખ લેના. ઉસમે ઉસને લિખા હૈ અનેકાંતોપી અનેકાંતઃ, અનેકાંતોપી અનેકાંતઃ પ્રમાણ નય સાધનમ. ક્યા લિખા હૈ? અનેકાંતોપી અનેકાંતઃ પ્રમાણ નય સાધનમ. અનેકાંત કી સિદ્ધિ માત્ર પ્રમાણ સે નહીં હોતી, એસા લિખા હૈ ઉસને. અનેકાંત કી સિદ્ધિ નય ઓર પ્રમાણ દોનો સે હોતી હૈ, વો દોનો સાધન હૈ. અનેકાંતો ભી અનેકાંત પ્રમાણ નય સાધનમ, એસા લિખા હૈ ઉસને.
तो अपनी कल बात चली थी कि प्रमाण में से नई में आना, नई में से निश्चय नई में आना, निश्चय नई में से निर्विकल्प प्रमाण में चले जाना। तो ये क्या है ये सब? ऐसा लगता है ना कि ये तो ये सब नया विषय है, ये तो सुना ही नहीं। पूरे समय सार में बहुत जगह आया है, प्रवचन सार में आया है, गुरुदेव की वाणी में तो आज इतना स्पष्ट खुलासा आया है इसका। आज का प्रवचन ध्यान से सुना हो तो अपन ने जो कल बात की थी, मुझे तो पता भी नहीं था कि ये प्रवचन आज आने वाला है, मगर जो बात अपन ने कल की थी वो गुरुदेव ने आज मोरछाप मार दी उसके ऊपर कि ज्ञान में ज्ञान ही ज्ञात होता है और कुछ ज्ञात नहीं होता। ज्ञान ज्ञान को ही जानता रहता है, वो बाहर निकलता ही नहीं। ज्ञान ऐसी कोई ज्ञान की स्वयं संचालित व्यवस्था है, किसी ने बनाई नहीं है उसको, स्वयं संचालित ये व्यवस्था है। तो ये ज्ञान की जो सत्ता है उसमें जो एक सविकल्प प्रमाण होता है, एक सविकल्प नहीं होती है, एक निर्विकल्प नहीं होती है और एक निर्विकल्प प्रमाण होता है। ये चर्चा चल रही है अनेकांतोपि अनेकांतः प्रमाण नय साधनम, मैं आधार देके बात करता हूं इसलिए किसी को ऐसा नहीं लगे कि इसने घर का कहां से निकाला है। ये आप देख लेना, समंत भद्रा आचार्य ने लिखा है। समंत भद्रा आचार्य बोलते थे कि मुझे तो जिनेन्द्र परमात्मा की भक्ति का ऐसा व्यसन हो गया है कि मैं जिनेन्द्र परमात्मा की भक्ति ही करता रहता हूं, भक्ति ही करता रहता हूं। ऐसा वो समंत भद्रा आचार्य ने लिखा है कि मुझे ऐसा व्यसन हो गया है, मैं सवेरे से जिनेन्द्र परमात्मा की भक्ति चालू करता हूं है? तो मुझे वो भक्ति ही चालू रहती है, भक्ति ही चालू रहती है। ऐसे अपने समंत भद्रा आचार्य थे, अष्टपाहुल में ही आया है, पूज्य गुरुदेव श्री ने बोला ऐसा। तो ये सविकल्प प्रमाण, सविकल्प नहीं, निर्विकल्प नहीं, निर्विकल्प प्रमाण, वो जो अपन ने कल बोला था उसमें सविकल्प प्रमाण सबके पास अभी मौजूद है। सविकल्प प्रमाण किसे कहते हैं? कि द्रव्य और पर्याय, जो द्रव्य और पर्याय विकल्पात्मक दशा अभी जो चल रही है जीव की, वो सविकल्प प्रमाण बोला जाता है, क्योंकि विकल्प साथ में है, पर्याय में विकल्प चलते हैं और द्रव्य भी उसके साथ में है। तो द्रव्य पर्याय को साथ में देखो तो उसको सविकल्प प्रमाण बोला जाता है। द्रव्य पर्याय स्वरूप वस्तु है? द्रव्य पर्याय स्वरूप वस्तु कभी नहीं निकलती, अनादि अनंत रहती है। चाहे अनुभूति हो, चाहे अनुभूति नहीं हो, चाहे मोक्ष हो जाए, कुछ भी होवे, द्रव्य पर्याय स्वरूप वस्तु कभी उसमें कुछ होता नहीं, ऐसी नैसी रहती है। एक बात, वो सविकल्प प्रमाण। अभी सविकल्प प्रमाण में से जीव सोचता है कि मुझे मेरा त्रिकाली द्रव्य स्वभाव कैसे मेरे ज्ञान के लक्ष्य में आ जाए तो मुझे अनुभूति का प्रकार भजने लगे, मुझे अतीन्द्रिय आनंद का वेदन आ जाए, मुझे स्वसंवेदन हो जाए। अभी स्वसंवेदन की बात चलती थी गुरुदेव में सवेरे, स्वसंवेदन कैसे हो, ऐसा उसको विचार चलता है, विचार। तो वो जो चलने वाला विचार है वो विचार ज्ञान में चलता है। हालांकि जब तक सविकल्पता है, सविकल्प नहीं है, तब तक वो ज्ञान में जो विचार चलता है वो ज्ञान का विचार है, वो विकल्प के साथ में होने से उसको उसको विकल्प भी कहा जाता है। मगर वो विकल्प से उसको अभेद न गिनो तो विचार ज्ञान की पर्याय में चलता है। तो वो विचार ज्ञान की पर्याय में चला तो उसको सविकल्प नहीं बोला जाता है। तो सविकल्प नहीं क्या काम करती है कि बहुत प्रयोजनभूत है सविकल्प नहीं। वो सविकल्प नहीं, उसमें निर्णय की भूमिका आती है, तत्व का निर्णय, तत्व विचार। मोक्ष बार प्रकाशक में टोडरमल जी साहब ने लिखा कि तत्व विचार वाला ही जीव अनुभूति कर सकता है, जिसको तत्व विचार नहीं चलता वो अनुभूति के लिए अंधा है, उसको पता नहीं अनुभूति कैसे होती है। तो ये सविकल्प नहीं है, वो सविकल्प नहीं है ना, वो विचारधारा चलती है उसमें कि द्रव्य क्या है, पर्याय क्या है, गुण क्या है,
अनुभूति कहाँ होती है, अनुभूति किससे लक्ष्य से होती है, किसके लक्ष्य से होती है, अनुभूति का विषय क्या है, अनुभूति में अनुभूति का विषय के साथ में देखने से क्या होता है, ये सब सविकल्प नहीं में विचारधारा में जीव को जिसको द्रव्य गुण पर्याय निश्चय व्यवहार उपादान निमित्त ये स्वभाव विभाव सब थोड़ा थोड़ा अंदर में बैठा है, उसको ये विचारधारा चलने लगती है कि अभी मेरा ज्ञान में ऐसा विचार चले कि मुझे मेरा अखंडित द्रव्य जो है, त्रिकाल द्रव्य जो है, स्वाभाविक परमात्मा है, ध्रुव जो हमारी मेरी चैतन्य वस्तु है, वो मेरे ज्ञान में वेदन रूप कैसे आ जाए। ऐसी एक निर्णय की भूमिका जीव करने के लिए सविकल्प नहीं कहा जाती है उसको। जो ज्ञान में ऐसा विचार चले वो ज्ञान का नाम सविकल्प नहीं है। सविकल्प नए विचार नहीं करती है, विचार ज्ञान करता है। वो ज्ञान में ऐसा विचार जब चलने लगता है तो वो ज्ञान का नाम सविकल्प नहीं बन जाता है। तो ऐसा सविकल्प नहीं में जो विचार चलता है कि मैं परिपूर्ण ध्रुव परमात्मा हूं, मैं तो निर्विकल्प तत्व हूं, मैं तो शाश्वत तत्व हूं, मैंने तो ज्ञायक का वेश पहन के बैठा हूं, मैं पर्याय का वेश है ही नहीं मेरा है, सवर निर्जरा मोक्ष का वेश मेरा नहीं है, मेरा ज्ञायक का वेश है अकेला, कोई वेश है ही नहीं मेरा। पूज्य बेन श्री बेन का 105 नंबर का बोल में आया है कि आत्मा को ज्ञायक का वेश है, सवर निर्जरा का वेश नहीं है आत्मा को, मोक्ष का वेश नहीं है। परमात्मा प्रकाश की 88 नंबर की गाथा है, 88 गाथा, उसमें ऐसा लिखा है कि अलिंग्रहण का 17 नंबर का बोल है, उसमें द्रव्यलिंग आत्मा में नहीं है ऐसा लिखा है। और परमात्मा प्रकाश की 88 नंबर की गाथा में भावलिंग नहीं है आत्मा में ऐसा लिखा है, आप पढ़ लेना, भावलिंग नहीं है आत्मा में, भावलिंग नहीं है, पर्याय का कोई वेश ही नहीं है आत्मा को। आत्मा परिपूर्ण परमात्मा है, चैतन्य सत्ता है, ज्ञायक देव है, है? जे सकल निरावरण अखंड एक प्रत्यक्ष प्रतिभासमय अविनश्वर सुत पारिणामिक परम भाव लक्षण नीच परमात्मा द्रव्य, वही मैं हूं। खंड ज्ञान में नहीं हूं, खंड ज्ञान माने अतीन्द्रिय ज्ञान, खंड ज्ञान माने भाव इंद्रिय नहीं, समझना, खंड ज्ञान में नहीं हूं माने कि अतीन्द्रिय ज्ञान में नहीं हूं, मैं ज्ञायक हूं, मैं परिपूर्ण हूं, मैं चैतन्य सत्ता हूं। ऐसा एक ज्ञान में जब विचार चलने लगता है तो वो विचार को सविकल्प नहीं कहा जाता है, सविकल्प नहीं। वो सविकल्प नहीं इतनी बलवान है, उसमें उसको ऐसा निर्णय होता है, वो निर्णय में उसको एकदम ज्ञायक रमने लगता है, उसको उसको कोई विचार दूसरा चलता ही नहीं, पर्याय मेरे में नहीं है, वो विचार भी छूट गया है, समझना, पर्याय मेरे में नहीं है, पर्याय का वेश मेरे में नहीं है, ऐसी पर्याय के अभाव वाला मेरा ज्ञायक नहीं है, पर्याय का अभाव की सापेक्षता भी ज्ञायक भाव को लगती नहीं है, तो ज्ञायक का निरपेक्षपना चला जाता है। ज्ञायक तो ज्ञायक ही है, ज्ञायक ज्ञायक इसलिए है कि उसमें पर्याय नहीं है, उसमें पर्याय नहीं है इसलिए वो ज्ञायक है, तो सापेक्षता आ गई उसको तो पर्याय की, अभाव की सापेक्षता भी ज्ञायक को नहीं लागू पड़ती, समझना आप बराबर। कहीं भी आप उसको अपेक्षा लगाओगे तो ज्ञायक दृष्टि में नहीं आएगा, वो ज्ञान का विषय बन जाएगा, दृष्टि का विषय नहीं बनेगा वो। इतना काम सविकल्प नहीं में चलता है, इतनी विचारधारा चलती है, इतनी निर्णय की भूमिका आनी चाहिए, ऐसा निर्णय होना चाहिए कि थोड़ी देर तो ऐसा लगे मैं ज्ञायक हूं, फिर ऐसा लगे ये पर्याय भी है, ऐसा भी पहले शुरू शुरू में होता है, नहीं होता ऐसा नहीं है। देखो ये सब प्रयोग की बातें है भैया, जिसको ये सब प्रयोग चलता है ना उसके लिए ये है सब। कल जो बहन जी पूछ रहे थे ना कि भाई ये सब हम करते हैं फिर भी क्या 50 रह जाती है, तो मैं ऐसा बोलता हूं कि ऐसी विचारधारा चलती है,
ऐसा विचार भेद ज्ञान का चल रहा है, इतनी प्रगाढ़ रुचि हुई है कि ये विचारधारा से निकलू ही नहीं मैं, कि ये विचार चले विचार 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 चलते चलते माने कि ये विचार की ऐसी एकाग्रता नायक में हो जाए कि अभेद अनुभूति हो जाए और निर्विकल्प में प्रकट हो जाए, ऐसी विचारधारा पूर्व में चली है, अभी चल रही है, नहीं चली है और अभी नहीं चल रही है तो चलानी चाहिए पहले ऐसी। ये बहुत निर्णय का काम है, निर्णय के बिना वो क्या है, अंधा है, एकदम अंधा है, ऐसा होता है ना, ऐसी बात चले ना। तो शास्त्र में एक दृष्टांत आता है कि वो चलता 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 जाता हो ना, तो बीच में उसको कोहिनूर का हीरा दिखे ना, तो उसी टाइम उसको विचार आता है कि अंधा कैसे चलता होगा, तो वो आंख बंद करता है और कोहिनूर का हीरा चला जाता है, फिर वो आंख खोलता है। अज्ञानी की स्थिति ऐसी है, जब अनुभूति की बात चले, ज्ञायक की बात चले, ध्रुव धाम की बात चले, तब उसको ऐसा लगता है ये तो निश्चय की बात है, निश्चय व्यवहार है ही नहीं ज्ञायक में। अभी ज्ञायक को तू विकल्पात्मक दशा में भी कोई ना कोई सापेक्षता से ही देखता रहता है, तो निरपेक्ष तत्व तेरी दृष्टि में आएगा ही नहीं कभी, उसको कोई सापेक्षता लागू ही नहीं पड़ती है, ऐसा परिपूर्ण परम निरपेक्ष परमात्मा है। सिद्ध भगवान के जीव को देख लो आप, वो सिद्ध है, ऐसा ही मेरा स्वरूप है ना, मैं बोलता हूं ऐसा नहीं है, मेरा स्वरूप ऐसे सिद्ध है, सिद्ध जैसा मैं नहीं हूं। जब तक आप ऐसा सोचोगे कि सिद्ध जैसा मैं हूं, नजर सिद्ध पर ही जाएगी आपकी। अरे मेरा बहुमान के आगे किसी की मुझे कीमत ही नहीं भासे, उसी को निर्णय बोला जाता है, उसी को सविकल्प नहीं बोला जाता है, वो सविकल्प नहीं है, अभी अभी अनुभूति नहीं हुई, अनुभूति के पहले ऐसी धारदार माने कि प्रज्ञा छीणी का प्रवाह चलने लगता है, धारदार प्रज्ञा छीणी का प्रवाह चलता है अनुभूति के पहले, मैं तो एक परिपूर्ण परमात्मा हूं, मैं तो एक नायक देव हूं, मैं चैतन्य स्वरूप ही भगवान आत्मा हूं, मैं अखंड हूं, मैं अभेद हूं, मैं निर्लेप हूं। एक खाली शब्द बोलने की बात नहीं है, निर्लेप बोलता है तो उसको पता चलता है कि मुझे लेप लगा ही नहीं, निर्बोध बोलता है तो उसको पता चलता है कि पर्याय का बोझा मेरे में है ही नहीं, मैं निर्बोध स्वभाव से हूं, निर्बोध में मैं परम पारिणामिक भाव हूं, तो मैं चैतन्य लक्षण से विराजित हूं ऐसा लगता है उसको, मैं ध्रुव हूं तो ऐसा टंकोत किरण हूं, ऐसा अभेद हूं कि मेरे में से कोई प्रवाह पर्याय का निकलता ही नहीं, मेरा ध्रुव प्रवाह तो ध्रुव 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 ऐसे ही चलता है, वो चैतन्य का नूर का पूर नूर का पूर नूर का पूर चैतन्यता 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 ऐसे ही मेरा ध्रुव चलता है, ध्रुव भी चलता है ऐसे। कुटस्थ में भी जानना देखना त्रिकाल में त्रिकाल का हो रहा है, ऐसा कुटस्थ नहीं है कि जानना ही बंद हो गया है अंदर में, ऐसा नहीं है, जानने की क्रिया नहीं है, जानने का स्वभाव है वो निरंतर रहता है अंदर में, ऐसा माने कि उसको पता चलना चाहिए कि ऐसी मेरी ध्रुव धारा भी एक अंदर चल रही है, मैं ध्रुव धाम हूं, मैं असंख्य प्रदेशी चैतन्य परमात्मा हूं, मात्र ज्ञायक भाव हूं मैं, मात्र भूतार स्वभावी आत्मा हूं, मात्र सकल निरावरण हूं, मात्र अखंड एक हूं, मात्र प्रत्यक्ष प्रतिभासमय हूं। प्रत्यक्ष प्रतिभास माने कोई बाहर की चीज का यहां प्रतिभास होता है, उसका नाम प्रत्यक्ष प्रतिभासपना नहीं है, प्रत्यक्ष मान की स्वभाव से प्रत्यक्ष, प्रतिभासमय माने ज्ञानमय, स्वभाव से प्रत्यक्ष ज्ञानमय मैं हूं, उसका नाम प्रत्यक्ष प्रतिभासमय है। कोई बाहर की चीज का इसमें प्रतिभास होवे वो प्रत्यक्ष प्रतिभासमय का अर्थ नहीं है,
मैं स्वभाव से ही मेरे में ही मेरा ज्ञान स्वयं प्रत्यक्ष प्रतिभास में है, स्वरूप प्रत्यक्ष ज्ञान है, स्वरूप प्रत्यक्ष। 11वीं 12वीं गाथा में आया नियम सार में, देख लेना आप 11वीं 12वीं गाथा। स्वरूप प्रत्यक्ष ज्ञान है, स्वाभाविक प्रत्यक्ष ज्ञान है, वो प्रत्यक्ष प्रतिभास मई माने कि वो शब्द आवे ना तो उसका भाव चलने लगे अंदर है? वो शब्द का भाव अंदर चलने लगे ना तब भाव भाषण होने की सत्यता खड़ी होती है। खाली शब्द बोलने लगे तो उससे तो कुछ नहीं है, वो तो राग बोले कि नायक बोले दोनों एक ही है, कोई फर्क नहीं है उसमें, कोई फर्क नहीं है। शब्द फिरा है, भाव नहीं फिरा है, कोई मतलब नहीं उसका। भाव का पलटा होना चाहिए, भाव में भाषण होना चाहिए, भाव में पता चलना चाहिए कि सविकल्प नहीं, मेरा ज्ञान में विचारधारा क्या काम कर रही है, अभी कैसा विचार चल रहा है, कैसा मैं परिपूर्ण हूं ऐसा भाषित हो रहा है, उसको ऐसा बोला कि वो निर्विकल्प वत वचन से अगोचर और केवल स्वानुभव गम्य, उसको सविकल्प नहीं जिसको हो गई उसको ऐसा पता चलता है कि मैं जैसे निर्विकल्प हो गया हूं, मैं ये वचन से बात बोल ही नहीं सकता हूं, मुझे ही पता चलता है कि ओ हो मेरा स्वरूप तो ऐसा है। ऐसा एक प्रकार चलने लगता है जीव का, वो जीव का प्रकार चलते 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 कोई उसे ऐसा परिपक्व निर्णय हो जाता है, वो निर्णय में उसको अकेला नायक भाव के सिवा कोई विचार ही नहीं चलता है। तो वो विचार चलते चलते एक प्रक्रिया दूसरी बजती है उसको, वो प्रक्रिया क्या होती है कि एक सविकल्प सविकल्प स्वसंवेदन आता है उसको। कैसा स्वसंवेदन आता है? सविकल्प स्वसंवेदन, सविकल्प नहीं है उसमें एक सविकल्प स्वसंवेदन आता है। वो सविकल्प स्वसंवेदन कैसा आता है कि अनुभूति के बाद में जब ज्ञानी विकल्प में आता है तब उसको जैसा भाषित होता है ज्ञायक, ऐसा अनुभूति के पहले कोई भी अज्ञानी जीव को, जो जीव ऐसी सविकल्प नई में आके अपनी चैतन्य सत्ता का बहुमान करते करते आगे बढ़ रहा है, उसको सविकल्प स्वसंवेदन आया है तो उसको पता चल जाएगा कि मुझे ऐसा ही अनुभव निर्विकल्प वेदन आएगा तब होने वाला है, उसको बोला जाता है सविकल्प स्वसंवेदन। उसका दृष्टांत भी आता है, मैं आपको दे देता हूं, मैंने बहुत बार दिया है, कई लोगों को पता भी होगा। आप चौपाटी जाते हो ना, चौपाटी बॉम्बे में हवा खाने के लिए बहुत लोग जाते हैं ना, क्योंकि वो हवा अच्छी चलती है उधर, इसलिए। तो जैसे चौपाटी माने कि दरिया किनारे पे आपको पहुंचना है, अभी तो आप रास्ते में हो, अभी थोड़ी दूरी पे हो आप, तो आपको एक ठंडी हवा का एहसास होने लगता है। वो एहसास हुआ ना तब आपको पता चल जाता है कि ये चौपाटी अभी नजदीक है। ये सविकल्प स्वसंवेदन की चीज है, उसको पता चल जाता है कि अभी मुझे अनुभूति होने वाली है, बस थोड़ी ही देर है, तब एकदम उसका पुरुषार्थ चलने लगता है। और तभी उसको जो कोई विकल्प आवे, विकल्प विकल्प को वो सवार नहीं होने देता, वो जीव एकदम वो जागरूक रहता है, एकदम जागरूक रहता है। जागरूक रहता है माने कि एक तरफ कोने में बैठ जाता है, वो नहीं है, ऐसा नहीं है वहां कुछ, ऐसा कुछ नहीं है, मगर उसकी अंतर की जागृति चलने लगती है कि मैं तो ऐसा ही परिपूर्ण हूं, ऐसा ही परिपूर्ण हूं, ऐसा ही परिपूर्ण हूं। उसको कुछ विचार ही नहीं आता है, वही विचारधारा चलती रहती है। पूज्य बेन और बेनश्री को सम्यक दर्शन की प्राप्ति हुई थी ना, दोनों बहनों को सम्यक दर्शन की प्राप्ति हुई, तो वो लोग अपनी अनुभूति की बात करते करते बोलते रहते थे कि हम वो रसोड़ा में किचन में जाते थे तो रोटी सेकने को रखते थे, तो ऐसे विचार चलने लगते थे, रोटी जल जाती थी हमें पता ही नहीं चलता था, ऐसी विचारधारा चलने लगती थी, ऐसी ध्रुव की धुन लगती थी,
ऐसा हमारा उपयोग अंदर में जाने के लिए तत्पर होने लगता था कि हमें पता ही नहीं है कि हम क्या कर रहे हैं, शरीर की क्रिया क्या चल रही है, कौन सा राग चल रहा है, कौन सा बहिर्रक्षी ज्ञान है, कुछ पता नहीं हमको। हमारी विचारधारा में एक चैतन्य तत्व ही बसता था भैया, तब अनुभूति होती है भैया। इतने विकल्प का जोर छूट जाता है और ज्ञायक का जोर चल जाता है। ज्ञायक का जोर चलता है, वो भी है अभी विकल्प, मगर वो विकल्प को आगे मत करना, वहां ज्ञान को आगे करना। अगर विकल्प को आगे किया तो तुझे सविकल्प स्वसंवेदन नहीं होगा, क्योंकि तुझे दिखा ज्ञायक की जगह विकल्प, तेरा उपयोग फिर गया। एक ही दिखनी चाहिए चीज, एक में ही सब है। यहां लिखा है ना, हूं एक शुद्ध, मैं एक हूं, अनेकता मेरे में नहीं है, वो विकल्प नहीं होता है, क्योंकि मैं एक हूं। वो विकल्प अभी छूटने वाला है, अभी तो वो एक को भेटने के लिए तत्पर हुआ है, तो वहां ना तो विकल्प होता है, ना तो कोई पर्याय का भेद का लक्ष्य होता है। ऐसा ही एक के ऊपर ध्रुव की धरा के ऊपर उसकी धुन ऐसी लगती है, ऐसी लगती है, ऐसी लगती है, इतना बहुत सा काम सविकल्प नहीं कर लेती है। सविकल्प नहीं माने ज्ञान का अंश इतना काम करता है, और वो ज्ञान का अंश इतना काम करते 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 जब वो मैं यही हूं, ऐसा जब उसको अहम हो गया, ज्ञान में स्वसंवेदन, श्रद्धा में प्रतीति, चारित्र में स्वरूपाचरण, ये एक साथ में हो जाता है। वो एक साथ में हुआ, उसको बोला गया कि ये निर्विकल्प नय प्रकट हो गई। निर्विकल्प नय के काल में, अनुभूति के काल में, अनुभूति असंख्य समय चलती है जीव को, वो अनुभूति होती है, उसमें अनंत गुण की अनंत पर्याय एक रूप होके ज्ञायक के साथ अभेद हो जाती है, कथनचित अभेद। देखो ये जो है ना, ये जो पर्याय है, ये गुणों की पर्याय है, ये द्रव्य है, ये जो पर्याय है, माने कि ऐसे अलग नहीं रहती पर्याय, तो मैं आपको दृष्टांत से समझाता हूं। तो ये जो पर्याय है ना, ये जब पर्याय यहां अहम करती है, तो अकेली श्रद्धा की पर्याय हम नहीं करती, ऐसा मत सोचना कभी। ये पर्याय जो है अनंत गुण की अनंत पर्याय, वो अनुभूति के जब काल आता है, तब ये पर्याय उसका एक रूप होके वो परिणति बनती है। एक समय की, एक गुण की एक पर्याय को पर्याय कहते हैं, और एक समय में अनंत गुण की अनंत पर्याय की एक रूपता को परिणति कहते हैं। ऐसे वो अनंत गुण की अनंत पर्याय वो एक रूप होके यहां अहम करती है, उसको बोला जाता है सर्वगुणास्ते सम्यकत्व। वो सर्वगुणास्ते सम्यकत्व एक समय में अनंत गुण की अनंत पर्याय परिणति बन के अहम करती है, ज्ञान वेदन करता है, चारित्र लीनता करता है, बाकी की सब गुणों की सब पर्याय अभेद होके ज्ञायक के साथ कथनचित अनन्य होकर परिणम जाती है। वो श्रद्धा अहम करती है ऐसा क्यों आया है, तो कि वो समय में श्रद्धा 100% सम्यक हो जाती है, इसलिए श्रद्धा की मुख्यता से बात आती है, एक साथ होती है परिणति। अगर श्रद्धा पहले होवे और बाकी की पर्याय बाद में होवे, तो अनुभूति नहीं बोली जाती उसको। एक ही समय में अनंत गुण की अनंत पर्याय में यही हूं ऐसा परिणमती है, उसको अनुभूति बोली जाती है, उसको कहा जाता है कि ये जीव को निर्विकल्प नहीं प्रकट हो गई, ये जीव निर्विकल्प नहीं पूर्वक निर्विकल्प प्रमाण में आ गया। वो निर्विकल्प नहीं पूर्वक निर्विकल्प प्रमाण में आया, वो निर्विकल्प प्रमाण हुआ, वो तीसरे नंबर का आने का। पहले नंबर का अनेकांत सविकल्प प्रमाण,
दूसरा नंबर द्रव्य वो मैं और पर्याय वो मैं नहीं, वो दूसरा नंबर का अनेकांत और तीसरा नंबर का अनेकांत फल रूप हो गया कि अभी द्रव्य और पर्याय का भेद विकल्प छूट गया और पूरा अभेद एक रूप ज्ञेय हो गया। अभेद ज्ञेय बोला जाता है उसको, एक ध्येय था वो ध्येय का लक्ष्य करके ज्ञान परिणम गया तो वो ध्येय पूर्वक ज्ञेय हो गया, उसको अभेद ज्ञेय बोला जाता है। वो अभेद ज्ञेय है, वो निर्विकल्प प्रमाण है और वो निर्विकल्प प्रमाण तीसरा नंबर का अनेकांत है। ये तीन प्रकार के अनेकांत है, वो तीनों प्रकार के अनेकांत में से सविकल्प नहीं में आके निर्विकल्प नहीं होती है तब निर्विकल्प प्रमाण जन्म लेता है। ऐसी यहां ये ज्ञान की चर्चा है। वो परमेश्वर को भूल गया था, वो उसको जान कर उसका श्रद्धान कर उसका आचरण करके उसमें तन्मय हुआ, उसको सम्यक प्रकारे एक आत्मा राम हुआ ऐसा कहने में आता है। अभी तक मिथ्या प्रकार चल रहा था और ये सविकल्प प्रमाण में आके सविकल्प नहीं में निर्णय करके निर्विकल्प नहीं बन के निर्विकल्प प्रमाण का जन्म अतीन्द्रिय आनंद के साथ हो गया, उसको निर्विकल्प प्रमाण हो गया तो वो सम्यक प्रकार से आत्मा राम हो गया। उसका ज्ञान श्रद्धान चारित्र अनंत गुण की अनंत पर्याय सम्यकता से परिणम गई और ज्ञायक तो यूं का यूं रहता है, पर्याय उस रूप परिणमो कि पर्याय उस रूप नहीं परिणमो, नायक तो नायक है। वो खूटा कभी छूटना नहीं चाहिए, चाहे ज्ञान प्रकट हुआ हो कि नहीं हुआ हो, मैं तो नायक हूं, मैं तो शाश्वत आत्मा हूं, मैं तो परिपूर्ण आत्मा हूं, मैं तो परम पारिणामिक भाव लक्षण वाला हूं। नायक जिसको ख्याल में आता है ना, जिसको ऐसा लगता है कि मैं नायक ही हूं नायक ही हूं, उसको परिणाम ही नहीं होता है ज्ञायक को, समझना, कोई अन्यथा ग्रहण मत करना। जीव होता है ना, जीव जीव में तो परिणाम नहीं होते क्योंकि जीव तो ध्रुव है, उत्पाद वही तो उसमें नहीं होता, मगर जीव को भी परिणाम नहीं होता, समझना, जीव को भी परिणाम नहीं होता। जीव का परिणाम किसको बोला जाता है, ध्रुव का परिणाम ध्रुव होता है, उत्पाद यही है वो ध्रुव का परिणाम नहीं है। जो दूसरी अपेक्षा से बात चल रही है थोड़ा समझने की कोशिश करना, 5 मिनट का टाइम है, मैं पूरा करता हूं, अभी 40 मिनट ही हुई है। ये जो जीव है ना, जीव वो जीव में तो उत्पाद यही नहीं है, अगर उसमें उत्पाद यही होवे तो द्रव्य ही परिणमता हो जाए, तो किसरे किसके आश्रय करे उत्पाद व्यय है, तो आश्रय भूत तत्व तो अलग रहता है, उत्पाद व्यय अलग रहता है, ये तो एक बात सबको पता है। अभी दूसरी बात है, जीव को परिणाम नहीं होता, जीव को जो परिणाम होता है ध्रुव का परिणाम ध्रुव होता है, और जीव को परिणाम नहीं होता, क्यों नहीं होता जीव को परिणाम, क्योंकि जीव का लक्षण अलग है और जीव के परिणाम का लक्षण अलग है। जीव का लक्षण परम पारिणामिक भाव है, परिणाम का लक्षण औदयिक औपशमिक स्वयोपशमिक सायिक भाव है, वो मिलता नहीं है दोनों का लक्षण, दोनों का लक्षण नहीं मिलता है, इसलिए परिणाम परिणाम का है, जीव जीव का है, दोनों को संबंध बिल्कुल नहीं है। जो संबंध रखता है वो ज्ञायक के साथ संबंध जोड़ नहीं सकता, और जो संबंध तोड़ता है परिणाम के साथ में उसका परिणाम मैं ज्ञायक हूं ऐसा ही जयघोष करता है। ऐसी बात है भैया, इस तरीके से विचार करना, ऐसा नहीं है कि जीव को परिणाम नहीं है इसलिए परिणाम है ही नहीं, मगर जीव का परिणाम कैसा बोला जावे, परम पारिणामिक भाव जिसका लक्षण हो उसको ही जीव का परिणाम बोला जावे। अगर उसका लक्षण उससे नहीं मिलता है तो वो दूसरा लक्षण वाला जो है परिणाम वो जीव का परिणाम कभी नहीं हो सकता, क्योंकि लक्षण मैच नहीं होता, उसकी जाति मैच नहीं होती, जाति निर्विकल्प दशा के काल में भी जाति मैच नहीं होती। क्यों मैच नहीं होती, क्योंकि वो नया हुआ है, ये तो पुराना है, वो तो क्षणिक है, ये तो ध्रुव है, वो तो एक समय का हुआ है, ये तो त्रिकाल है,
उसमें तो औदयिक औपशमिक सयोपशमिक साहिक भाव है, इसमें तो परम पारिणामिक भाव है। वो तो उत्पाद्य वाला है, ये तो ध्रुव है। वो तो अनेकाकार है, ये तो एकाकार है। वो तो खंड रूप है, ये तो अखंड है। वो तो भेद रूप है, ये तो अभेद है। इसलिए उसका मैचिंग होने वाला नहीं है। मैचिंग इतना ही है कि मैं ध्रुव हूं बस। उसकी धुन जिसको लगती है उसको परिणाम दिखता ही नहीं, परिणाम दिखता ही नहीं। अभेद में भेद ही बासित नहीं होता, और जिसको अभेद में भेद बासता है उसको अभेद बासित नहीं होता। 185 नंबर का कलश का गुरुदेव का प्रवचन समय सार का आप लोग सुन लेना, और नियम सार में 38 गाथा के पीछे भी 185 कलश लिखा है, उसका भी प्रवचन सुन लेना। उसमें से ये बात निकल सकती है, आप पढ़ लेना। कोई बात मेरी घर की नहीं करता हूं, और सब बात मेरे आत्मा के घर की ही है। जितनी गुरुदेव ने कही है वो सब मेरे घर की ही है, सबके घर की है। इसलिए अपने घर की मान के सुनना और सोचना तो अपना घर मिल जाएगा। ये घर है ना, चैतन्य घर है। अपने को अपने घर में जाना है, घर से बाहर निकल गया है जीव, तो वो घर ढूंढता है मगर मिलता नहीं उसको घर। क्यों नहीं मिलता? कि कोई न कोई विषय आता है ना, तो वो गुरुदेव ने बोला ना कि आज कोई वो शास्त्र में ऐसा आया कि ये प्रमाण नहीं है, ये प्रमाण नहीं है, ऐसा बोल रहा था ना। आज गुरुदेव का प्रवचन आया ना, शुरू में ये बात आई थी। किसी ने ऐसा प्रश्न उठाया कि ये प्रमाण नहीं है, ये प्रमाण से सिद्ध नहीं होता है। तो क्या प्रमाण माने उसका माप निकाल, तो वो प्रमाण ही है वो। ऐसे ये सब बातें जो है ना वो सोचने की बातें है। आपको विषय कोई नया मिला उसके ऊपर सोच चलाना, विचार चलाना, विचार करके निर्णय करना। कोई विद्वान कह दे तो मांग मत लेना है? क्योंकि आज एक विद्वान कुछ कहेगा, कल दूसरा विद्वान कुछ कहेगा। सब विद्वान का मानते रहोगे तो अपने आत्मा का कब मानोगे? कोई कहे तो परीक्षा करके प्रमाण करना। पांचवी गाथा में आज ही बोला गुरुदेव ने, परीक्षा करके प्रमाण करना। परीक्षा करके माने अनुभूति करके प्रमाण करना। ऐसे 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 इनने बोला ये भी सही है, इनने बोला ये भी सही है, ऐसे नहीं चलता है ये। वो तो गुरुदेव बोलते हैं कि वो तो घेटा की तरह है, एक गिरे तो सब गिरते हैं। ऐसा मार्ग नहीं है ये। ये मार्ग तो देखो, इसमें ऐसा है, इसमें ये है ना, ये भाव का अभाव की बात चल रही है। संसार में कोई कठिनाइयां आवे ना तो एक भाव खराब हो जाए, वो तो ठीक है, सामान्य बात है, उसमें वो बहुत विचार नहीं करना। मगर भवो भव की बात जो है ना, उसमें निर्णय बहुत जरूरी है। अगर निर्णय नहीं होगा ना तो भव बिगड़ जाएगा। ये बहुत माने कि सोचने लायक बात है। इसलिए निर्णय की स्थिति ऐसी होनी चाहिए कि मेरा ज्ञायक है उसको रखना, और पूज्य गुरुदेव श्री की वाणी को रखना। बस दो को आप सामने रखोगे तो तीसरी व्यक्ति की जरूरत ही नहीं है। दो में परिपूर्णता है सब, क्योंकि वो जो कहते हैं, वो जो कह सकते हैं, वो कोई नहीं कह सकता। गुरुदेव जो बात बोलेंगे वही बात हम कहेंगे ना, तो गुरुदेव की बात टच होती है, तुरंत पता चलता है कि ये कहना चाहते हैं। ये गुरुदेव की कोई चमत्कारिक बात है। उसकी शैली ऐसी है कि उसको सुन दो, 4 घंटा 5 घंटा सुनो ना तो अभी कैसेट बंद करने का विचार नहीं आएगा। और विद्वान तो 45 मिनट में 46 मिनट भी हो जाए ना तो 10-15 लोग तो घड़ी देखते ही होते हैं कि अभी ये बंद करे तो अच्छा है, हम अपना टाइम हो गया है, मैं पूरा करता हूँ। जनाब।